बड़ा बाइक तो खुद देखो, छोटा बाइक देखो। ये छोटा बाइक की कमाल है भाई, ये तो दौड़ ये भैया क्या एक कमाल कर दिया भाई, तो बड़ा बाइक से कम नहीं है। कैसा लगा वीडियो कमेंट में बताओ भाई, और सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना अगला वीडियो देखने के लिए।